बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर ज़ियाउल्लाह खान गाजी। आज हम होम्योपैथिक की दवा लिपा मैक्सिकाना के बारे में बात करेंगे। ये होम्योपैथिक की दवा खांसी के लिए इंतहाई मुफीद है। खुश्क खांसी होती है, इसमें बलगम नहीं होती और ख़ास तौर पे ये ख़वातीन को मौसम सरमा के अंदर जाके लगती है। इसे भौंकने वाली खांसी की दवा भी कहते हैं। अगर किसी और दवा से खांसी को आराम ना आए तो आप लिपा को इस्तेमाल करें। ये इन तमाम अलामात के अंदर बेहद मुफीद है। इसके साथ साथ अगर अस्थमा की खांसी हो, यानी कि ये दमे का जो दौरा पड़ता है उसके अंदर अगर खांसी हो, उसमें बलगम ना हो, खुश्क खांसी हो, ये वहाँ पर भी बेहद मुफीद है। इसकी वजह से बाज़ औक़ात मरीजों को रात काफ़ी देर तक खांसना पड़ता है। थोड़ी थोड़ी देर बाद गले में खराश होती है और फिर खांसी की आवाज़ आती है, जिसकी वजह से उनकी पसलियों के अंदर दर्द भी चला जाता है। तो इन तमाम अलामात के ऊपर ये इंतहाई मुफीद होम्योपैथिक की दवा है और ये मदर टंक्चर्स के अंदर इस्तेमाल होती है। जब कोई भी होम्योपैथिक की दवा काम ना करे तो आप लिपा को इस्तेमाल करें। मदर टंक्चर में 8 से 10 कतरे एक घूंट पानी में, और इसे आपने ठंडे पानी के अंदर इस्तेमाल नहीं करना बल्कि नीम गर्म पानी के अंदर डाल के इस्तेमाल करें। कुछ अर्सा मतवातर इस्तेमाल करने से ये इस गहरी खांसी को ठीक कर देती है। बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा और हमारे इस चैनल का भी ख्याल रखिएगा। इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपके लिए बनाता रहूँगा। अल्लाह हाफिज़।